अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से और खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ इंजीनियरों को काम करने वाला तरीका और इंजीनियरों की फरमाइश वगैरह का तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगा हूँ। यानी कि इंजीनियर वाला तरीका जो होता है वो 5 इंच मोटाई स्लैब सीमेंट रेत और बजरी सरिया वगैरह का एक सैकड़ी छत में जो हमारा डलता है 8 बैग सीमेंट यानी कि 8 बोरी सीमेंट की, 35 फुट बजरी, 22 फुट रेत। सरिया जो हमारा डलता है एक सैकड़े में 70 से 80 किलो वज़न में, यानी कि पौने 2 मन से 2 मन। इस वक्त हमने जो एरिया ले चुके हैं वो ले लिया 1548 का। ये हमारे पास एरिया के 1548 का, इसको हमने ज़रब किया तो इसके साथ आ गया 720 फुट हिसाब आ गया। तो दोस्तों 720 फुट यानी कि हमने एक सैकड़े में कन्वर्ट करना है तो 100 फुट के साथ हमने ज़रब दी तो 7 सैकड़े 20 फुट आ गया। लेकिन आपको मुकम्मल बायोमेट्रिक फुट के हिसाब से समझाने के लिए मेरे पास यानी कि मुकम्मल बायोमेट्रिक आपको मैं समझाने लगा हूँ 7 सैकड़े के हिसाब से। सीमेंट हमने ली थी 8 बैग की बोरी, 7 ज़रबे 8 ज़रबे 56 यानी कि 56 अपना सीमेंट की बोरियाँ आ गई। 7 ज़रबे 35 यानी कि 245 फुट बजरी आ गई। 7 ज़रबे 22 यानी कि 154 फुट यानी कि 154 फुट हमारे पास रेत आ गई। ये देखें 35 फुट बजरी 22 फुट रेत, हमने इसको साथ 7 के साथ ज़रब दे दिया 7 सैकड़े के साथ। यानी कि हमने 7 ज़रबे 75 किलो सरिया कर लिया है। यहाँ पर हमने किया था 70 से 80, हमने इसका दरमियान ले लिया 70 से 80 का 75 कर लिया। 5 कर लिया। सरिया 52 kg, सरिया 52 kg के हमने तो अपना ज़रब तकसीम किया 40 के साथ, तकरीबन हमारा 13.5 पौने 13 मन हमने ले लिया 14 मन। ये तरीका हमने आपके साथ शेयर कर दिया सारा लोगों। हमारा नाम है राना कासिम कंस्ट्रक्शन वर्क। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो पेज को फॉलो और लाइक कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए। ठीक है लोगों, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं अगली वीडियो को ज़्यादा दुआओं के साथ, याद रखेंगे। अल्लाह ने के बाद।